सजग रहें, सावधान रहें, तो आप यकीन माने आपको किसी भी तरह की परेशानी होगी ही नहीं। परंतु रोगों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो रोग आपको हो या ना हो, परंतु हर एक रोग के बारे में आपको प्राथमिक जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। क्या कुछ लक्षण होते हैं, कैसे कोई रोग पनपता है और फिर उसके उपचार क्या हो सकते हैं। इसीलिए आप सभी से हम यही अनुरोध करते हैं और आपको याद दिलाते हैं कि जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन भी साथ में ज़रूर लेकर बैठा करें। जो भी नुस्खे उपचार आपको बताए जाएं उनको आप लिख ज़रूर लिया करें। तो आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज के एक मुख्य विषय पर चर्चा। गुरुजी, आज के इस अंक में हम खांसी, लेकिन एक ऐसी भयंकर खांसी के बारे में बात करेंगे जिसको कि बहुत ज़्यादा खांसी में सबसे ऊपर का रोग माना गया है, यानी काली खांसी। कहते हैं काली खांसी एक बार व्यक्ति को हो जाए तो ठीक हो पाना उसका बहुत मुश्किल होता है। अच्छा, एक चीज़ और भी कही जाती है कि काली खांसी वाला व्यक्ति जो होता है उससे थोड़ी सी दूरी बना के रखना बहुत ज़रूरी है। क्या है काली खांसी, कैसे होते हैं इसके लक्षण, कैसे होती है शुरुआत? देखिए, काली खांसी में बलगम नहीं निकलता। अच्छा, कुक्कर खांसी भी बोलते हैं इसको, कौवा खांसी भी इसको बोलते हैं। जब एक बार ये छिड़ जाए तो आदमी की आंखों से पानी निकलता है और यहाँ तक कि खांसते खांसते पेशाब भी होता है, पसलियाँ दुखना शुरू कर देती है, ये रुकने का नाम नहीं लेती। और फिर रोगी को या तो कोई किसी किस्म की मीठी चीज़ दी जाती है या पानी के अंदर लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के दिया जाता है, तो उससे थोड़ी राहत मिलती है, परंतु वो टेम्परेरी है। अब जो टीवी के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसमें सिर्फ आपका थोड़ा सा खर्चा है शायद का, बाकी कोई खर्चा नहीं है। आजकल जो आम है इनमें आम की गुठली के ऊपर रेशा नहीं होता, गुद्दा गुद्दा होता है, परंतु बीजू जो आम है उसकी गुठली के ऊपर रेशा होता है। आम चूपने के बाद भी उसमें रेशा रहता है। यदि आम को हम पानी में उबाल के या भून के उसका रस पन्ना निकाल लेते हैं तो भी रेशा रहता है। यह रेशा आप कम से कम 100 ग्राम गुठली से सूखी हुई इकट्ठी कर लें और इसको तवे के ऊपर डाल करके इसकी राख बना दें और इस राख को किसी भी कांच की शीशी में रखना, रबड़ में नहीं रखना। और जितना बाजरे का दाना होता है इतनी राख लेके 1 चम्मच शहद में मिलाएं और 2 बूंद लहसुन का रस मिलाएं। अब उस रोगी को दे दें जिसको काली खांसी है। जैसे इसको जीभ पे रख के चूसना शुरू करे, खांसी खत्म, खांसी का नाम ही नहीं रहेगा। अब ये खुराक आप 3-3 घंटे बाद लेंगे और 15 दिन में आपकी काली खांसी का नामो निशान नहीं रहा। परंतु खान पान पे ध्यान दें कि इसमें गेहूं की रोटी नहीं आपने खानी, रोटी आपने चने की खानी है। काले चने धो करके सुखा लें, सूखने के बाद उसको छिलके के साथ पिसाना है और पिसाना भी ऐसा है जैसे नदी का किनारे का रेता होता, हाथ में लेके सर के। फिर जितनी आपको भूख है उतना उसका चने का बेसन लेना है वो, और उसको सख्त गूंद करके खुले पानी के अंदर पेड़ा बना के रख देना। और इतने में मौसम के अनुसार जो भी आप दाल सब्जी खाना चाहें वो खा सकते हैं। दाल में मूंग की दाल, मसूर की दाल, मलका की दाल, हरड़ की दाल या काले चने, ये हैं।
और इनमें सिंधा नमक या काला नमक मिलाना, आयोडीन नमक नहीं मिलाना, हल्दी मिलानी है। और इसमें काली मिर्च का प्रयोग करना, हरी मिर्च लाल मिर्च का प्रयोग नहीं करना। जब दाल या सब्जी जो आपने बनाई वो पक गई, नीचे उतार लें। 2 गिलास गर्म पानी उबाल के रख लें और शीशे के गिलास होने चाहिए। अब उनमें लहसुन प्याज अदरक का रस निकाल के 1-1 चम्मच दोनों गिलासों में डाल दें। अब जो आपने चना भिगो के रखा था उसको निकालेंगे तो मुलायम हो गया। अब इसकी आपने ऐसे रोटी बनानी जैसे बाजरे की होती है, मक्की की रोटी से पतली और गेहूं की रोटी से थोड़ी मोटी होगी। जब रोटी अच्छी तरह सिक जाए तो इसको थाली में डाल के जो भी दाल सब्जी आपने बना रखी है ऊपर से डाल दें। और इसमें जो लहसुन प्याज अदरक का रस निकाल के आपने कचरा बचा था वो मिला दें। अब 10 मिनट तक उसको विश्राम करने दें, फिर उसको मसलें यानी सूप जैसे पीते ऐसी हो जाए। तो उसके बाद यदि गल गई, सूप बन गया तो 2-4 घूंट सूप पे पिए, फिर 2 घूंट पानी पियो। पानी पीने में, सूप पीने में आप 1 घंटे का समय लगाएंगे। उसके बाद आप दातन कूड़ा करके फिर 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठेंगे। वज्रासन से उठ करके कम से कम, दिन का टाइम है तो 20 मिनट तक आपने सैर करनी है। उसके बाद 20 मिनट के लिए आपने सब आसन लेटना है। फिर 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लेनी, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लेनी। फिर सब आसन लेट के बाईं साइड को करवट लेके उठें। उठने के बाद आप जो आपने आम का गुठली के ऊपर से जटें उतार के जला के भस्म बनाई थी, बाजरे के दाने के बराबर वो 1 चम्मच शहद और 2 बूंद लहसुन की मिला के उसको चाटना है। अब आपकी काली खांसी ऐसे समाप्त होगी जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि बिल्कुल शांत होगी, ऐसे खांसी समाप्त हो जाएगी। परंतु ये क्रिया आपने, खांसी तो आपकी 2 या 3 दिन में ख़त्म हो जाएगी। 1 महीना लगातार लेनी है। ठंडा पानी नहीं पीना, चाय नहीं पीनी, सब्जी को, दाल को छौंक नहीं लगना, रोटी चुपड़नी नहीं है। 1 महीने के बाद आपने चिकनाहट लेनी है तो गाय का घी और कोई चीज़ नहीं। और दाल सब्जी में छौंक नहीं लगना, घी को गर्म करके जो भी आपने दाल सब्जी बनाई उसमें गर्म में डाल दें और उसमें रोटी डाल के मसल के आप खाएंगे तो आपको नुकसान नहीं करेगा। जब हम छौंक लगाते हैं तो इसमें से पाचन शक्ति के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। लीवर पे चिकनाहट ऐसे बैठती जैसे खड़े पानी में काई जमती है। और फिर पाचन शक्ति कमज़ोर होती है, पैंक्री इंसुलिन नहीं बनाती, पित्ते में तेजाब बढ़ जाता है, गुर्दा पूरा साफ नहीं करता, बनाए गए खून को तिल्ली स्वीकार नहीं करती, तो रोगों की बढ़ोतरी होती है।